हेलो दोस्तों, एडुलर बॉयज में आपका स्वागत है। मैं हूं सुनील, आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं इस वीडियो में, जो कि खास है। आज हम बात करेंगे कुछ विज्ञान के कुछ इम्पोर्टेंट टॉपिक्स के बारे में, जो कि सामान्य विज्ञान के हैं। तो ये पार्ट 1 लेके आ रहे हैं, ये सीरीज़ चलेगी आपके लिए। तो थोड़ा सा इस सीरीज़ को इम्पोर्टेंट से देख लीजिएगा। थोड़ा इसमें क्या बोलते हैं, अपने लाइव स्ट्रीम में थोड़ा रुकावट आ सकती है क्योंकि नेट थोड़ा स्लो चल रहा है। तो चलते हैं अपने वीडियोज़ की तरफ। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं विज्ञान के कुछ क्वेश्चंस हैं, ज़्यादा नहीं है, ज़्यादा 40-50 क्वेश्चंस हैं, ज़्यादा नहीं है। और वही वन लाइनर है, इसमें क्वेश्चन उत्तर की ज़रूरत भी नहीं है, अपन को एक एक लाइन पढ़ना है। तो सारे लाइव आ जाइए, ठीक है। चलते हैं। सबसे पहले क्वेश्चन जो पहला है, वन लाइनर का क्वेश्चन है, टिटनेस से शरीर का तंत्रिका तंत्र प्रभाव होता है, ठीक है। टिटनेस होता है, डीपी टीका लगता है, डीपीटी का, तो उसमें उसका भी लगता है टिटनेस का, ठीक है। ऐसे ही ध्यान रखना, वन लाइनर क्वेश्चन है, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं। स्वस्थ मनुष्य के शरीर में रक्त औसत मतलब लगभग 5 से 6 लीटर होता है। वैसे मैं आपको बता दूं, जो मनुष्य का वजन होता है उसका 10% या 7% उसमें ब्लड होता है, ठीक है। लगभग होता है, लगभग मान के चलना है इसको। नेक्स्ट अपना, मनुष्य के रक्त का शुद्धिकरण कौन करता है? किडनी होती है, किडनी में करते हैं, ठीक है। जो रक्त जो शुद्धिकरण होता है वो किस में होता है? किडनी में होता है, ठीक है। जो अपनी 2 किडनियाँ होती हैं, ठीक है, दोनों ही काम करती हैं इसे रक्त संचरण में, ठीक है। ये भी ध्यान रखना। नेक्स्ट चलते हैं अपनी मानव शरीर की सबसे छोटी ग्रंथि प्यूटिटरी ग्रंथि होती है, जो कहाँ पे होती है? मस्तिष्क में होती है, ठीक है। जो अपने मानव का शरीर होता है उसके अंदर होती है, मटर के दाने के समान होती है, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं। मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी होती है? यकृत होती है, ठीक है। सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी होती है? यकृत, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं। इंसुलिन की खोज किसने करी थी? बेंटिंग एवं वेस्ट ने की थी, ठीक है। वन लाइनर क्वेश्चन है, जल्दी जल्दी अपन कंप्लीट करते हैं। नेक्स्ट अपना, वस्तु का प्रतिबिंब कहाँ बनता है? रेटिना पे बनता है, ठीक है। जो ये अपनी पुतलियाँ होती हैं, रेटिना होती है, कॉर्निया होता है, जो यहाँ पे रेटिना होता है उसके ऊपर बनती है अपने क्या? प्रतिबिंब। जो भी छायांकित भाग होता है, जो प्रतिबिंब बनता है, वो कहाँ बनता है? रेटिना पे बनता है। नेक्स्ट चलते हैं। नेत्रदान में आँख के कॉर्निया को दान किया जाता है, ठीक है। आँख जो है, आपने कई बार देखा होगा, कई बार सुना होगा कि आँख दान करते हैं तो उसमें क्या करते हैं? नेत्र दान करते समय कोई सा भी भाग नहीं लिया जाता, ओनली क्या करते हैं? कॉर्निया का भाग लेते हैं, ठीक है। कॉर्निया भाग लेते हैं। नेक्स्ट है अपना, सोयाबीन में सर्वाधिक प्रोटीन पाया जाता है, कितना पाया जाता है? कितना परसेंट पाया जाता है? ये पूछने वाले क्वेश्चंस में, ठीक है, ये है। तो कितना पाया जाता है? 42% पाया जाता है, ठीक है। 42% पाया जाता है, सबसे ज़्यादा सोयाबीन में पाया जाता है। वैसे मैं एक और बात बता दूं, सबसे ज़्यादा प्रोटीन तो उसमें एक और चीज़ है, उसका नाम मैं भूल रहा हूँ, उसमें भी पाया जाता है। वो क्या है? अपने राजस्थान के एक झील में, सांभर झील में पाया जाता है, उसका नाम मैं भूल रहा हूँ एक्चुअली, ठीक है। उसको मैं बताऊँगा, मुँह पर ही है लेकिन ये ध्यान नहीं आ रहा है उसका नाम। उसमें होता है इससे ज़्यादा प्रोटीन, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। जल में घुलनशील विटामिन बी एवं सी होते हैं, ठीक है। बी एंड सी, देखो मैं आपको ये विटामिन के बारे में बता दूं। विटामिन होते हैं अपने ए, बी, सी, डी, ई, ठीक है, के, ठीक है। ये क्या है कि अपने विटामिन होती हैं, ठीक है। तो ये देखना, ये ना बी सी, ये क्या है? जल में घुलनशील हैं। और बाकी ये जो चीज़ हैं ये क्या है? अघुलनशील हैं, ठीक है। ये भी ध्यान रखें। आप इस हिसाब से याद कर सकते हैं कि ई डी ए, इसे कीड़ा के नाम से जानते। कीड़ा क्या है? जल में जाता नहीं है, इसको कीड़ा, ये एक ट्रिक है, तो उसके हिसाब से भी याद कर सकते हैं। बी सी क्या है? एक विटामिन है। जो बी और सी, ये क्या है कि जल में घुलनशील है, ठीक है। ऐसे याद कर सकते हैं। विटामिन सी, नेक्स्ट अपना विटामिन सी। विटामिन सी क्या है? फलों में पाया जाता है, ठीक है, जैसे नींबू हुआ, ठीक है। ऐसी चीज़ों में विटामिन सी पाया जाता है। और ये भी ध्यान में मैं बता दूं आपको, विटामिन सी है जो दूध में नहीं पाया जाता है, ठीक है। एक विटामिन ऐसा होता है जो दूध में नहीं पाया जाता है। ये भी क्वेश्चन बहुत बार पूछा जाता है रेलवे में, ठीक है। नेक्स्ट अपना, विटामिन सी की रासायनिक नाम क्या है? रासायनिक क्या है? एस्कॉर्बिक एसिड, ठीक है। और नेक्स्ट अपना, जीव विज्ञान के जनक किसे कहा जाता है? अरस्तु को कहा जाता है। ये छोटे छोटे क्वेश्चन है, ठीक है। नेक्स्ट अपना, जीव विज्ञान शब्द सर्वप्रथम किसने दिया था, ठीक है, प्रयोग किसने किया था? तो इसका हो जाएगा लेमार्क ट्रेविरेनस ने, ठीक है। ट्रेविरेनस ने इसका क्या किया था?
प्रयोग किया था सबसे पहले, ठीक है। नेक्स्ट है अपना वनस्पति विज्ञान के जनक किसे कहा जाता है? थियोफ्रेस्टस को कहा जाता है। नेक्स्ट है आधुनिक वर्ग की मॉडर्न टैक्सोनॉमी, ठीक है। टैक्सोनॉमी के पिता किसे कहा जाता है? लिनियस को कहा जाता है, ठीक है। इसकी पीडीएफ आपको टेलीग्राम लिंक पे मिल जाएगी, नीचे डिस्क्रिप्शन लिंक से आप वहाँ से कॉपी कर लेना जब ये एक बार लाइव कंप्लीट हो जाने के बाद। नेक्स्ट है एडवर्ड जेनर ने चेचक के टीके वो खोज करी थी, ठीक है। चेचक के टीके की खोज करी थी, किसने करी थी? एडवर्ड जेनर ने। नेक्स्ट अपना आम का रासायनिक नाम क्या है? मेंजीफेरा इंडिका, ठीक है। ये जरूर ध्यान रखिएगा क्योंकि ये भी बहुत बार पूछा जाता है ये क्वेश्चन, ठीक है। ये भी इंपॉर्टेंट लगा लीजिएगा आप कि आम का वानस्पतिक नाम क्या है? अपने जो बोलते हैं मानव के शरीर का क्या होता है? हेमोसेपियंस, ठीक है। ऐसी चीज़ों को याद करना है क्योंकि वैज्ञानिक नाम भी पूछ लेते हैं। इससे क्या है कि आम का वानस्पतिक नाम नहीं है, सॉरी वैज्ञानिक नाम है मेंजीफेरा इंडिका। नेक्स्ट है कार्बन डाइऑक्साइड गैस ग्रीन हाउस प्रभाव से सबसे ज़्यादा योगदान करती है, ठीक है। कार्बन डाइऑक्साइड होती है जो। नेक्स्ट अपना त्वचा का कैंसर सूर्य पराबैंगनी किरणों से होता है, जो कि देखिए मैं बता देता हूँ। अपने 3 टाइम चलते हैं, एक सुबह का टाइम, एक दोपहर का टाइम और एक शाम का टाइम। जो दोपहर का टाइम होता है ये सबसे ज़्यादा पराबैंगनी किरणें आती हैं सूरज के से जो परत होती है ओजोन परत है जो अपन क्या करती है? पराबैंगनी किरणों से बचाव करती है। लेकिन जो सूरज का दोपहर का टाइम होता है सबसे ज़्यादा गर्म होता है और यहाँ पर सबसे ज़्यादा प्रभावित करता है अपनी त्वचा। वो क्या करती है? पराबैंगनी किरणें आती हैं और अपनी त्वचा के ऊपर क्या एक रोगजनक एक लक्षण पैदा कर देती है जिसे हम कैंसर के नाम से भी जानते हैं, जैसे कैंसर रोग हो सकता है, ठीक है। नेक्स्ट अपना रेबीज के टीके की खोज किसने करी थी? अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने करी थी, ठीक है। रेबीज का टीका होता है जो कुत्तों के लगता है, ठीक है। नेक्स्ट अपना विद्युत बल्ब के अंदर आर्गन गैस भरी होती है O3, ठीक है। जो बल्ब के अंदर है आर्गन गैस भरी होती है उसका रासायनिक नाम क्या है? रासायनिक सूत्र क्या है? सॉरी O3, ठीक है। नेक्स्ट अपना नाइट्रस ऑक्साइड हंसाने वाली गैस को कहा जाता है, ठीक है। नाइट्रस ऑक्साइड कहा जाता है, ठीक है। देखिए N2O बोला जाता है नाइट्रस ऑक्साइड। लेकिन इसकी खोज किसने करी थी? प्रिस्टल ने। ये भी ध्यान रखना, N2O तो याद रख लेते हैं बच्चे लेकिन प्रिस्टल याद नहीं रखते। इसकी खोज किसने करी थी? प्रिस्टल ने, ठीक है। ऑक्सीजन की खोज भी किसने करी थी? प्रिस्टल ने, ठीक है। ये भी ध्यान रखना। और 24वां है अपना, नेक्स्ट है अपना सर्वप्रथम आवर्त सारणी का निर्माण किसने किया था? मेंडलीफ ने किया था, ठीक है। मेंडलीफ ने किया था। और आधुनिक किसने करी थी? मोजले ने, ठीक है। आधुनिक आवर्त सारणी की खोज किसने करी थी? प्रतिपादन किसने दिया था? मोजले ने, ठीक है। विद्युत धारा को एम्पियर में मापा जाता है, ठीक है। ये सबको पता ही है। नेक्स्ट है डायनेमो उपकरण द्वारा। डायनेमो होता है जो अपना डायनेमो होता है। अब जनरली अब टरबाइंस होती हैं, चलती हैं समुद्र में या नदियों में के नीचे टरबाइंस लगा दी जाती है। वो घूमती हैं तो क्या करती हैं? विद्युत ऊर्जा उत्पन्न करती हैं, ठीक है। वो घूमती हैं, यांत्रिक ऊर्जा घूमने वाली ऊर्जा होती है और जो यांत्रिक ऊर्जा से विद्युत ऊर्जा में रूपांतरित करता है उसे डायनामो ही कहा जाता है। जैसे वो बड़े बड़े टरबाइंस लगे होते हैं, ठीक है, वो यही काम करते हैं, इसी सिद्धांत पर काम करते हैं, डायनामो उपकरण, ठीक है। नेक्स्ट अपना मोमबत्ती रासायनिक ऊर्जा का मोमबत्ती जो रासायनिक ऊर्जा और प्रकाश ऊर्जा और उसमें से ऊर्जा में रूपांतरित करती है, ठीक क्या करती है? मोमबत्ती रासायनिक ऊर्जा को प्रकाश ऊर्जा और ऊष्मा ऊर्जा में रूपांतरित करती है। देखो मोमबत्ती जो पिघल जाती है, ठीक है, वो क्या करती है? प्रकाश करती है। और ऊष्मा का मतलब जो अपन को महसूस होता है गरम गरम, वो भी, मतलब ये 2 तरीके से काम करती है, प्रकाश ऊर्जा में और ऊष्मा ऊर्जा में, ठीक है। नेक्स्ट अपना प्रकाश वर्ष दूरी मापने की इकाई है। अब कई बार पूछते हैं क्वेश्चन में प्रकाश वर्ष क्या चीज़ है, ठीक है। वो क्या है? दूरी मापने की इकाई। और दूरी मापने की सबसे बड़ी इकाई, इससे भी बड़ी इकाई कौन सी है? पारसेक, ठीक है। सबसे बड़ी इकाई कौन सी है? पारसेक। नेक्स्ट है अपना साधारण नमक, ठीक है, इसे NaCl के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। और इसका रासायनिक नाम क्या है? सोडियम क्लोराइड। ये खाने व उपचारिक के प्रशिक्षण में काम में लिया जाता है। ये खाने का तो कोई दिक्कत नहीं है, खाने का जल्दी से नहीं पूछा, लेकिन ये आचार के परिरक्षण के उपयोग में ये पूछा जरूर जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है जो नेक्स्ट चलने के बाद तो ये मैं बोलता हूँ, जो हमारी रोज़ की सीरीज चलती है वो टेलीग्राम पे आपको PDF लिंक मिल जाएगा, ठीक है। वहाँ से भी आप इस PDF को ले सकते हैं।
ये लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन लिंक में, ठीक है। वहाँ से ये लिंक अपना है, आप टेलीग्राम में जाके एग्ज़ाम अलवर के नाम से भी सर्च कर लेंगे तो वहाँ पे अपना ग्रुप मिल जाएगा। वहाँ से आप PDF डाउनलोड कर लीजिएगा और वहाँ से आप स्टडी कर सकते हैं आराम से। नेक्स्ट चलते हैं अपन, हीरा एवं ग्रेफाइट कार्बन के अपरूप होते हैं। कार्बन के अपरूप कितने होते हैं? 8 होते हैं। ये भी ज़रूर ध्यान रखना, कोई बताएगा नहीं लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ 8 होते हैं, ठीक है। 6 नहीं होते, 4 नहीं होते, 3 नहीं होते, मैं 8 बता रहा हूँ, ठीक है। 8 होते हैं, ठीक है। हीरा, ग्रेफाइट, ठीक है, कोयला, चारकोल, तारकोल, काजल, ग्रेफीन, ठीक है। ये बहुत सारे होते हैं, ये 8 होते हैं, मैं बता रहा हूँ 8 होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं, हीरा विद्युत का कुचालक होता है और ग्रेफाइट विद्युत का सुचालक होता है। देखो हीरा क्या है, कुचालक होता है। देखो ऊष्मा का, विद्युत का, इनका क्या होता है, कुचालक होता है, ठीक है। हीरा कभी ज़्यादा गर्म नहीं होता है, ठीक है। इसमें विद्युत धारा प्रवाहित नहीं हो सकती। और ग्रेफाइट ऐसी चीज़ है जिसमें विद्युत सुचालक होती है। जैसे ग्रेफाइट आपने देख भी रखा होगा कि जो नॉर्मली बच्चे यूज लेते हैं पेंसिल्स, उसमें आपको ग्रेफाइट देखने को मिल जाएगा जनरली। और ग्रेफाइट का यूज आजकल वहाँ पे मशीनों में भी किया जाता है ग्रीस की जगह। नेक्स्ट चलते हैं अपन, LPG में किसका मिश्रण बड़ा होता है? जो LPG में ब्यूटेन व प्रोपेन का मिश्रण बना होता है। लेकिन मैं आपको बता दूं LPG जो अपने घर में काम में ली जाती है, इसमें बिल्कुल ये स्मेल नहीं आती है, गंधहीन गैस होती है। इसके लिए इसमें गंध के लिए इसमें मिलाया जाता है अपन को सल्फ़र मिलाया जाता है, जिससे कि इसमें गंध हो जाए, ठीक है। नेक्स्ट अपन LPG तेज गंध उसमें मिलकर सल्फ़र का यौगिक मिथाइल मरकप्ट से होती है। देखो ये इसमें दे दिया है साफ साफ, जब मैंने आपको बताई अभी, गंध उसमें मिले, जैसे सल्फ़र यौगिक, जो सल्फ़र के यौगिक हैं उसमें मिल जाते हैं, वो कौन सा होता है यौगिक होते हैं, मिथाइल मरकप्टन से होती है, ठीक है। यहाँ तो ये गंधहीन, अगर गंध ना हो और इस बाई चांस लीक हो जाती है तो आपके घर में बड़ा नुकसान हो जाता है और आराम से विस्फोट हो सकता है, ठीक है। नेक्स्ट अपना, चांदी एवं तांबा विद्युत की सर्वश्रेष्ठ सुचालक है, ठीक है। चांदी व तांबा विद्युत के सुचालक हैं सबसे ज़्यादा। लेकिन देखिए अब मैं बता दूं, पहले के जो थोड़ा टाइम पहले चले हैं, अब तो तांबे के तार भी आते थे, ठीक है। आजकल तांबे के तार नहीं आते, एल्युमिनियम के तार आते हैं आजकल, ठीक है। ये ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट अपना टाइटेनियम, नेक्स्ट है टाइटेनियम को रणनीति धातु भी कहा जाता है, ठीक है। कहा था टाइटेनियम को रण धातु भी कहा जाता है, टाइटेनियम, ठीक है, रणनीति धातु भी कहा जाता है। नेक्स्ट अपना, सिल्वर आयोडाइड कृत्रिम वसा के लिए प्रयोग किया जाता है, ठीक। कृत्रिम वसा जो जो कृत्रिम वसा होती है अपनी सिल्वर आयोडाइड, उसके द्वारा किया जाता है। मद्दाओं में अंगुलियों में निशान के लिए किस स्याही का प्रयोग किया जाता है? उस स्याही में क्या मिला होता है? सिल्वर नाइट्रेट मिला होता है, ठीक है। सिल्वर नाइट्रेट लगाया जाता है जिससे कि वो छूटता नहीं है जल्दी से, तो इसलिए जो अपन वोट देने जाते हैं, जब उंगलियों पे निशान लगाया जाता है, वो क्या लगाया जाता है? सिल्वर नाइट्रेट लगाया जाता है। नेक्स्ट अपना, तड़ित चालक का आविष्कार बेंजामिन फ्रैंकलिन ने किया था, ठीक है। तड़ित चालक होता है तो उसका आविष्कार किसने किया था? बेंजामिन फ्रैंकलिन ने किया था। नेक्स्ट अपना, शुष्क बर्फ, ठीक है, इससे अपन CO2 भी बोलते हैं, जो शुष्क बर्फ़ बोलते हैं। कार्बन डाइऑक्साइड होता है ये, ठीक है, जिसे शुष्क बर्फ़ भी कहा जाता है। नेक्स्ट अपन, प्लेटिनम को सफ़ेद सोना भी कहा जाता है या सफ़ेद स्वर्ण भी कहा जाता है, ठीक है। प्लेटिनम होती है, उसे सफ़ेद सोना भी कहा जाता है। नेक्स्ट है क्लोरीन गैस, जो फूलों का रंग उड़ा देती है। जो क्लोरीन गैस होती है वो क्या है? फूलों का रंग उड़ा देती है।
बुध शुक्र के एक भी ग्रह नहीं है। ये बिल्कुल फैक्ट है, बिल्कुल सही है और ये पूछा जाता है। उसमें 4 ऑप्शन दे दिए जाते हैं आपको एग्ज़ाम में और उसमें से एक ऑप्शन इनमें से होता है बुध शुक्र। और क्वेश्चन ये होता है कि ऐसा कौन सा ग्रह है निम्न में से जिसका कोई भी उपग्रह नहीं है। तो उसमें आंसर आ जाएगा बुध या शुक्र दिया होगा। ठीक है, नेक्स्ट है सबसे ज़्यादा उपग्रह किस ग्रह के हैं, तो वो है शनि के। शनि के सबसे ज़्यादा उपग्रह होते हैं। ठीक है, समथिंग शायद ये 64 या 62 समथिंग है, ये थोड़ा सा देख लीजिएगा 64 या 62 है, मुझे ये कंफर्म नहीं है, अपडेट हुआ है ये डाटा। ठीक है, नेक्स्ट है अपना मनुष्य का रक्त बैंक किसे कहा जाता है। ठीक है, रक्त बैंक प्लीहा को कहा जाता है। ठीक है, इसे स्प्लीन भी कहा जाता है। ठीक है, आशा करता हूँ ये वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा आपको और ये जो पीडीएफ है जो मैं आपको टेलीग्राम के लिंक पे दे दूँगा। ठीक है, और ऐसे ही जो क्वेश्चन सीरीज़ हैं जो मैं लाता रहूँगा। ठीक है, मैं अपडेटेड करता रहूँगा सारी चीज़ें। और ये बस ओनली वन लाइनर क्वेश्चन है, ज़्यादा कुछ नहीं है, आपको वीडियो देखने की ज़रूरत भी नहीं है। आपको ओनली पीडीएफ मिल जाएगा, वहाँ से डाउनलोड कर लीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। और आप अगर नए हो तो बिल्कुल कर लीजिए, पुराने लोग हैं वो बिल्कुल शेयर या लाइक या कमेंट करना ना भूलें। ठीक है, जब तक के लिए नमस्कार, अगली वीडियो में मिलते हैं।